आज इसका हम बैकलाइट बदलेंगे। इसमें आवाज़ आ रहा है और पिक्चर चित्र जो होता है वीडियो वो दिखाई नहीं देता। ये थॉमसन कंपनी की ब्रांड है। बत्तीस इंची LED है। जैसा कि आप देखेंगे, अब इसे हम निकालेंगे। इसका पैनल जो है आगे की तरफ होता है बैकलाइट, उसी को हम खोलेंगे। बड़ी सावधानी से आपको सब टैग निकालना है। बहुत सावधानी से इसे ऐसे ऊपर करना है, उसके बाद इसको आराम से निकालना है जिससे ये टूटे ना। इसे हल्का हल्का ऊपर को उठाना है, बहुत आराम से, अन्यथा ये टूट सकता है। ऐसे ही सारे खोल लेना है। इसके ऊपर पैनल था जिसे हमने निकाल के रख दिया है बाहर। इसका वाइट वाला है। अब इसे हम लोग बैक लाइट बोलते हैं। ये छोटी छोटी पट्टी जो लगी है बल्ब की, बहुत सावधानी से इसे निकालना है। ये दो पट्टी लगी हुई है। काहे लग गए दादू का लौटावत रहा आपका, हम काहे लग गए थे। चलो ये बैक लाइट टेस्टर है जिससे हम नापेंगे कौन सी LED खराब है और कितने वोल्ट की LED है। 6 वोल्ट की, 6 वोल्ट की है। पूरा नापो। देखिए, हमें इस प्रकार चेक करना पड़ता है, प्लस प्लस की तरफ, माइनस माइनस की तरफ। अगर एक भी LED ना जले, पट्टी खराब है, और जल जाएगी तो मीटर पे बोर्ड को कर। अब दूसरी पट्टी हम चेक करेंगे। ये LED पूरी सही है, पट्टी देखिए पूरा जल गया है, और इसमें भी बता रहा है 18 18.6 वोल्ट की एक पैनल पड़ती है। इसमें 6 वोल्ट की एक बल्ब हमको लगाना पड़ेगा। देखिए गाइस, अब हम ये नई पट्टी लगाएंगे। इसमें एक बल्ब को टेस्ट किया जाता है, कितने वोल्ट की है खुद ही बता देगा। 6 वोल्ट की ये एक बल्ब है। पूरा चेक करने पे इसमें पूरा जलता है, और इसमें 33.3 यानी कि 6 वोल्ट, 6 छंग 36 यानी 40 वोल्ट तक 6 वोल्ट को माना जाता है। सेम होना चाहिए इसमें दोनों, जिसमें पुराना वाले में जितना वोल्ट आना चाहिए उतनी वोल्ट की इसमें भी पट्टी लगनी चाहिए, बैकलाइट जिसको बोलते हैं। हमको ऐसे इसी तरह जो है लगा के दोनों पट्टियाँ अच्छे से ग्रिप करना, चिपका देना है टेप से। और प्लस माइनस का थिम्बल देख के फिट किया जाता है। प्लस प्लस होगा, माइनस माइनस की तरफ होगा। इसको हम गलत नहीं लगा सकते। अब इसके ऊपर हम इसकी PVC रखेंगे।
हटाओ हटाओ। देखिए दोस्तों, ये मेरा पूरा जो है सेटअप पूरा कंप्लीट हो गया है और इस पे बीच बीच में हमने नट लगा दी है। जो थोड़ा थोड़ा होता है उसे हल्का कट करके ऊपर एलईडी किया जाता है जिससे कि दिक्कत ना हो। अब इसके ऊपर हम लगाएंगे सीट, इसकी सफ़ेद वाली जो निकली हुई थी। इसको हमें बारीकी से करना है, बहुत सावधानी से। इसको मिला के अच्छे से अब इसे हम लाइट में लगाएंगे और अब चेक करेंगे ऑन करके एलईडी काम कर रही है कि नहीं। ये हमारा एलईडी सक्सेसफुल है, ये अच्छे तरीके से काम कर रही है। अब इस पर हम लगाएंगे पैनल। ये देखिए, ऐसे हमें कवर रखना है, सीधा उल्टा देख के। जो कवर जैसे आप निकाले हों वैसे ही लगाएं। इसको लगाने के बाद इसके ऊपर हम पैनल से पहले जो है फ्रेम लगाएंगे। सीधा उल्टा देख के लगाना है, बड़ी सावधानी से। अब इसे हमें सीधे तरीके से पैनल को अच्छे से फिट करना है। इसके ऊपर से हम इसकी फ्रेम को अच्छे से फिट करेंगे। बहुत सावधानी से फिट करना है, टूटे ना। उधर वाले हैं, छोटे वाले ये कहाँ लगे? बाहर साइड जितने अंदर लगे हैं। बताओ चाहिए बड़ा सभी इसी तरह टाइट कर लेना है। उसके बाद इसको हम ऑन करते हैं। इसको हमने प्लग में लगाया और इसका रिमोट है नहीं फिलहाल में, तो ये हमारा एलईडी चालू।